बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इतवार 10 दिसंबर और आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान मुल्क भर के मौसम की तफसीलात, आने वाले दिनों के दौरान बारिशों के 2 सिलसिलों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले मज़ीद 4 से 5 रोज़ के दौरान मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। मैदानी इलाके शदीद सर्दी और धुंध की लपेट में रहेंगे। अलबत्ता बालाई इलाकों कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और बालाई पंजाब में बाज़ मकामात पर कोहरा पड़ने का इम्कान है। बारिशों का एक कमज़ोर सा सिलसिला 12-13 दिसंबर को मुल्क के बालाई इलाकों पर असरअंदाज होगा, जबकि एक बारिशों का ज़बरदस्त अच्छा सिलसिला 14 दिसंबर की शाम रात 15, 16 और 17 दिसंबर के दौरान बलूचिस्तान, सूबा पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों, सूबा खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सबब बनेगा। इस दौरान दी, चित्राल, सवात, एबटाबाद, बनू कोहाड़ समेत खैबर पख्तूनख्वा, मूसा खेल, शिरानी, क्वेटा, ज़ोब, बारखान समेत सूबा बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान, जबकि लिया, भक्कर, सरगोदा, मियांवाली, डेरा गाजी खान, फैसलाबाद, मंडी बहाउद्दीन, नारोवाल, सियालकोट, झेलम, हाफिजाबाद समेत सूबा पंजाब के भी मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। हाज़िर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।